الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وعمل بسنته إلى يوم الدين أما بعد میرے واجب الاحترام بھائیوں اور عزیزوں, مجھے یہاں آنے سے پہلے یہ بتایا گیا ہے کہ آپ کا یہ حلقہ ایک مدت سے درس قرآن سے وابستہ ہے اور بڑی پابندی کے ساتھ آپ حضرات نے قرآن کریم کے درس سنے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی کتاب کو سمجھنے کی کوشش کی ہے. یہ بہت مبارک بات ہے اور اس مسلمان پر اللہ تعالیٰ کی یہ خصوصی رحمت ہے کہ وہ اس کے دل میں یہ جذبہ پیدا کر دے کہ وہ اس کی کتاب کی طرف رجوع کرے, اسے سنے اور اسے سمجھے. اسی احساس کے پیش نظر میں آپ کے سامنے قرآن کے ایک اہم موضوع کے بارے میں اظہار خیال کرتا ہوں. وہ موضوع شاید آپ کے سامنے بیٹھے لیکن میں اس کی تجدید کیے دیتا ہوں. ہم سب کی زندگی سے ہے اور اسی اہمیت ہی کے پہلو سے آپ اور میں اس پر غور کریں. قرآن کریم میں احکام بیان کیے گئے ہیں, انبیاء کے قصص اور واقعات بیان کیے گئے ہیں, اخلاقی ہدایات اور تعلیمات کا ذکر ہے اور قرآن کی دلیل کے طور پر کائنات کے بارے میں بھی قرآن کریم نے اپنے افکار پیش کیے ہیں. یہ کائنات اور اس کے مظاہر, زمین و آسمان کی تخلیق اور انسانی تخلیق اور انسان کے ارد گرد پھیلی ہوئی دنیا, یہ دلیلیں قرآن کے طور پر پیش کی گئی ہے. یہ سارے کے سارے مضامین آپ کے سے گزر چکے ہیں, آپ نے سن چکے ہیں. چار مضمون اس میں بنیادی حیثیت رکھتے ہیں, اس پر قرآن نے بڑی وضاحت سے اس کو بیان کیا ہے اور جس دور میں یہ کتاب نازل ہو رہی تھی اس دور کے لوگوں سے ان بنیادی موضوعات پر مناقشہ کیا ہے, بحث کی ہے, ان سے کشمکش کی ہے. پہلا موضوع اس میں ہے جو قرآن کا تاریخی موضوع ہے, یعنی اس لحاظ سے کہ جب سے اللہ نے اپنے انبیاء بھیجے ہیں اس وقت سے وہ موضوع چلا آتا رہا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر اس کو مکمل طور پر بیان کیا گیا, وہ ہے اقامت دین, دین کو قائم کرنا. دوسرا موضوع جس میں قرآن نے بڑی نزاکت کے ساتھ اپنا موقف بیان کیا ہے وہ ہے حاکمیت کا موضوع. قرآن کا دعویٰ ہے کہ اس کائنات پر اللہ کی حاکمیت ہے, تکوینی لحاظ سے بھی, یعنی اللہ نے تخلیق کیا ہے اور اس کے اوپر اللہ کو قدرت حاصل ہے, اور تشریعی لحاظ سے بھی وہی حاکمیت کا مستحق ہے, یعنی جس پہلو میں اللہ نے انسان کو آزادی دی ہے اس آزادی کے اندر بھی انسان اللہ ہی کو اپنا حاکم اعلیٰ تسلیم کرے. اس پر قرآن نے بڑی کشمکش کی. تیسرا موضوع جاہلیت ہے, اس کے مقابلے میں قرآن نے اسلام پیش کیا. جاہلیت کیا چیز ہے وہ قرآن نے اس کو بیان کیا.
उसके अलामात क्या हैं वो भी बयान किए, नताइज क्या हैं वो भी बयान किए। और चौथा बुनियादी मौजू मुवाजने के तौर पर कुरान ने जो लिया है वो ये है ताहूत किस चीज़ का नाम है, उसके मुकाबले में इलाह, और अल्लाह ताला ही इलाह वाहिद, उसके मुकाबले में जो चीज़ें हैं खुद मुख्तार बनकर आती हैं, अपनी मर्जी और अपने मफादात लेकर आती हैं ज़िंदगी किसी शोबे में भी, उसको कुरान कहता है ताबूत। ये इस कुरान करीम की अल्लाह की किताब के ये बड़े बुनियादी मौजू थे, और इन्हीं मौजूआत ने ही पूरी कई साल ज़िंदगी ली, 13 साल मक्का मौजमा की और 10 साल मदीना मुनव्वरा की, और दरमियान में फिर दूसरी चीज़ें भी आती रही। मैं आपके सामने इन सब मौजूआत को यहाँ बयान नहीं कर सकता, एक मौजू ले लेता हूँ, वो है इकामत दीन। इस तरीके से एक सबक की हैसियत से मेरे और आपके सामने ये चीज़ जहनों में नक्श रहेगी। सूरह सफ मैंने आपके सामने निकाली है, इसमें एक आयत है, उसकी दूसरी आयत से मिलाकर तशरी कर, मौजू यही। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिही वलौ करिहल मुशरिकून। बस इसका तर्जुमा ये है, वो अल्लाह जिसने भेजा अपने रसूल को हिदायत देकर और दीन हक देकर, ताकि वो नबी गालिब कर दे उस दीन हक को तमाम दीनों पर, चाहे ये बात मुशरिकीन को नागवार गुज़रे। इस आयत में और इसके मफहूम में कोई पेशीदगी बज़ाहिर कोई नहीं, बात साफ सी और सादा सी समझ में आती कि नबी करीम को, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने ये दीन हक देकर भेजा, कहा करते हैं ये लाम गायत है। गायत का मतलब होता है मुद्दा और मकसद या नस्बुना, किसी चीज़ की गायत और उसका असल मुद्दा और असल हदफ बयान करना। तो लियुज़हिरहु कि इस दीन हक को देकर भेजने की गायत ये है, मकसद और नस्बुलैन ये है कि इस दीन को इजहार किया जाए इसका दूसरे तमाम दिनों पर, यानी बाला किया। और दुनिया तो इस बात को नहीं मानेगी, मुशरिकीन नहीं मानेंगे, लेकिन हम उनके बातों को या उनके ख्यालात को कबूल करने के पाबंद नहीं, हमें अपना काम करना। एक जगह अल्लाह ताला ने सूरह शूरा में कुरानी में ये फरमाया, शरअ लकुम मिन अद्दीन मा वस्सा बिही नूहं व मा उन्ज़िला इलैका व मा वस्सैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा अन अक़ीमुद्दीन व ला तफर्रुकू फीह। सूरह शूरा के अंदर कि हमने तुम्हारे लिए एक दीन मशरू किया है, तजवीज़ किया है, ये हमने नूह को भी भेजा था, और ए नबी आपकी तरह भी इसको वही किया गया है, और इसी तरीके से हमने इब्राहीम, मूसा और ईसा चंद बुजुर्ग अंबिया का जिक्र फरमाकर बयान कर फरमाया कि उनको भी हमने यही दीन देकर भेजा था, और ये नसीहत की थी अन अकीमुद्दीन वला तफर्रुकू कि दीन को तुम कायम करो और इस मामले में किसी तफरीके में ना पड़ो, यानी ये बात यकसू होकर कबूल करो। इकामत दीन का वहाँ लफ्ज़ हुआ। इस मफहूम को अदा करने के लिए कुरान ने तीन किस्म की इस्तलाहें
اختیار کی ہیں، اور تینوں کا مفہوم ایک نکلتا ہے۔ یہاں اس آیت میں یہ فرمایا لیظہرہ علی الدین کلہ، تمام دینوں پر اس کا اظہار کرنا۔ اظہار ہم اردو میں بھی بولتے ہیں، میں نے اس بات کا اظہار کیا، لیکن آپ اردو کا اظہار اپنے ذہن میں نہ رکھیں۔ عربی کے اظہار میں اور اردو کے اظہار میں فرق ہے۔ عربی میں اظہار کا معنی یہ ہے کہ کسی چیز کو ظاہر کر دینا، یعنی نمایاں کر دینا کہ وہ چیز سب کو نظر آئے اور اس کے مقابلے میں دوسری چیزیں ختم ہو جائیں یا دب جائیں، وہ نظر نہ آئے۔ تو اظہار دین کرنا، دین کی تشریح کی ضرورت نہیں ہے، یہ مختصر سی تشریح ہے۔ نظام زندگی کو قرآن نے دین کہا، نظام زندگی، انسانی زندگی جیسے بھی پھیلی ہے، جو بھی اس کے شعبے ہیں، جو بھی اس کے حصے ہیں، جو بھی ضروریات ہیں، اس زمین کے اوپر انسان زندگی کو جس طرح سے بدر کرتا ہے، سب کو اس میں شامل کیا گیا، نظام زندگی۔ ایک یہ اصطلاح ہے۔ دوسری اصطلاح جو میں نے ابھی آپ کے سامنے سورہ شورا کی آیت پڑھی ہے، اس میں فرمایا ان اقیم الدین، دین کو قائم کرو۔ اقامت کا مطلب عربی میں یہ ہے کہ کسی چیز کو کھڑا کرتے ہیں، یعنی گویا کہ کوئی چیز کھڑی نہیں ہے، اس کو کھڑا کرنا مقصود، اور اگر وہ کھڑی ہے تو اسے کھڑا رکھنا مقصود، یعنی کھڑا کرو دین کو، یا اگر کھڑا ہے تو اسے کھڑا کیے رکھو۔ یہ دونوں صیغہ امر میں پائی جاتی ہیں۔ تیسری ایک اور بھی ٹرم استعمال کی ہے قرآن نے، وہ شہادت کا لفظ استعمال فرمایا۔ شہادت کے معنی ہے گواہی دینا، کوئی چیز دیکھی سمجھی اس کے بارے میں بیان کر دینا، گواہی دینا۔ اور اس کے بارے میں جو قرآن کریم میں نے بیان کیا ہے وہ دو تین جگہ آیا ہے، فرمایا کہ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، ہم نے تم کو امت وسط بنایا تاکہ تم لوگوں کے سامنے، عام انسانوں کے سامنے شہداء بن جاؤ، گواہ بن جاؤ، اور رسول تمہارے سامنے گواہ ہے، یعنی رسول سے گواہی دینے کا طریقہ سیکھ لو، اور اسی طریقے کے مطابق تم انسانوں کے سامنے گواہ بن۔ اور قرآن نے آگے دو چار آیتوں میں شہادت کی یہ بھی تفسیر بتائی کہ زبان سے بھی شہادت دیں اور عمل سے بھی شہادت، یعنی شہادت قولی اور شہادت عمل، تو گویا کہ شہادت حق۔ یہ تیسری اصطلاح استعمال کی، اقامت دین، اظہار دین، شہادت حق۔ یہ نصب العین امت مسلمہ کا ہے۔ ہاں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پیش کیا اور اس کو قائم کیا، اور اس کے بعد امت کے حوالے کر گئے، کرو اس کو قائم، میں نے کر دیا قائم، اس کو قائم رکھو، اور قائم کرنے کی ضرورت پیش آئے کم کر۔ یہ بحیثیت امت فرض ہے، فرد کی حیثیت سے بھی فرض ہے، اور ایک امت اور جماعت کی حیثیت سے بھی تمہارا فرض ہے، اور اس میں اگر کوتاہی ہوگی تو اللہ تعالیٰ اس کے اوپر باز کر سکے، پوچھے گا اللہ تعالیٰ کہ میں نے تمہیں اٹھایا تو تم نے دین قائم کیا یا نہیں کیا، انفرادی زندگی میں بھی اور اجتماعی زندگی۔ یہ سورہ صف کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، یہ نازل ہوئی ہے، یہ سورہ صف غزوہ احد کے لگ بھگ، غزوہ احد کے لگ بھگ، یعنی تھوڑا سا مفسرین کے اختلاف ہے، آیا غزوہ احد سے پہلے نازل ہو گئی تھی یا بعد میں قریب میں نازل ہوئی، لیکن یوں سمجھ لیں تین ہجری میں غزوہ احد ہوئی، 3 ہجری میں یہ آیت نازل ہوئی۔ پھر دوسری مرتبہ یہ آیت پھر نازل ہوئی، یہ ایک دلچسپ چیز ہے، اور ایک ہی آیت کا پھر دوسری مرتبہ نازل ہونا، یہ کوئی قرآن کریم میں معنی رکھتا ہے؟ جب آپ قرآن پڑھا کریں یا اس کا مطالعہ کیا کریں یا اس میں تدبر کیا کریں، تو اس پہلو کو ضرور سامنے رکھا کریں کہ ایک آیت اگر پہلے گزر چکی ہے آپ کے سامنے، دوسری اسی طرح کی بعین ہی وہ دوسری مرتبہ کیوں آ گئی،
کی وجہ ہے؟ یہ آپ کے سامنے میں نے سوال رکھا، اس کا جواب آپ کو خود نکال لیں گے۔ دوسری مرتبہ یہ آیت نازل ہوئی، پہلی مرتبہ 3 ہجری میں، دوسری مرتبہ 3 سال کے بعد 6 ہجری، تیسری مرتبہ پھر یہ آیت نازل ہوئی، تیسری مرتبہ پھر یہ آیت نازل ہوئی 3 سال بعد 9 ہجری۔ یہ ہے قرآن کریم کے معانی کو بین السطور سمجھنے کا پہلو۔ ایک آیت وہی الفاظ ہیں 3 ہجری میں، 6 ہجری میں، 9 ہجری نازل ہوئی، الفاظ میں کوئی فرق نہیں۔ دوسری مرتبہ جب یہ آیت نازل ہوئی 6 ہجری میں، تو وہ سورہ الفتح کے اندر درج ہے، سورہ الفتح کے آخری رکوع میں، هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله۔ یہاں خاتمہ ہوا، ولو کرہ المشرکون، تو چاہے مشرکین کو ناگوار ہو، وہاں اس آیت کا خاتمہ ہوا، وکفا باللہ وکیلا، اللہ ہی گواہ، وکفا باللہ شہیدا، اللہ ہی گواہ کافی ہے۔ یہ صلح حدیبیہ کا زمانہ تھا، یعنی صلح حدیبیہ ہو گئی اور یہ سورہ الفتح نازل ہوئی اور اس میں یہ آیت۔ تیسری مرتبہ یہ آیت بیس جیسا کہ میں نے عرض کیا 3 سال کے بعد پھر نازل ہوئی، غزوہ تبوک سے واپسی پر، اور وہ سورہ توبہ میں، هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون۔ پہلی اور تیسری آیت کے الفاظ میں ذرا بھی فرق ہے، دوسری میں آخر میں اینڈ میں آ کر تھوڑا سا فرق ہوا، وکفا باللہ شہید۔ آیت بڑی اہم ہے، ہم اس لیے کہ نسب العین اس میں بیان کیا۔ تو 3 مرتبہ یہ کیوں نازل ہوئی اور یکساں الفاظ میں کیوں نازل ہوئی، یہ آپ قرآن ماشاءاللہ کافی بتایا گیا مجھے، پڑھ چکے ہیں، سن چکے ہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو مزید توفیق عطا فرمائے گا۔ اللہ کی کتاب ہے، اس کے اندر مزید اتریں گے، اس دنیا میں اس سے بڑھ کر کوئی اور دولت نہیں، نہ کوئی اور کتاب ہے، اللہ کا کلام ہے، اور اللہ کا کلام یہ ہے کہ اللہ کے علم میں تھا، اللہ کے علم سے لوح محفوظ میں آیا، اور اللہ کی مشیت و حکمت کے مطابق آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک کے اوپر اللہ تعالیٰ نے اتارا، علی قلبِ کا، اے نبی ہم نے تیرے دل کے اوپر اس کو اتار دیا، اور سینہ مبارک سے نکل کر ہم تک آئے، یہ اس نے سفر کیا ہے۔ ہم خوش قسمت ہیں، ہم خوش قسمت ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا کلام اور اللہ کی وحی اس طرح سے ہم تک پہنچے۔ اب اس کے بعد ہم اس سے تدبر کریں، اس سے استفادہ کریں، جو روشنی اس میں سے ملتی ہے وہ حاصل کریں۔ اور قرآن ایک بڑی نازک اور حساس کتاب ہے، اگر آپ اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ کے لیے کوئی کھڑکی کھول دے گا، اگر آپ اس کو حاصل کرنے کی کوشش نہیں کریں گے دروازے بند رکھیں، اور جتنی آپ کے اندر طلب ہوگی اتنے آپ کے سامنے اپنے معنی اور دروازے کھولتا جائے گا۔ تو اس طریقے سے یہ بات ہوگی، یہ راز میں کدا سب کو نہیں معلوم، اے ماہر توجہ چشم ساقی کی بقدر تشنگی ہوگی، جتنی آپ کو تشنگی ہوگی ساقی اتنی توجہ کرے، اگر آپ خود تشنگی کا اظہار نہیں کریں گے ساقی بھی لاپرواہ کریں۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ 3 مرتبہ آیت نازل ہوئی، تو الفاظ یکساں ہیں، اس کا ایک جواب یہ ہے کہ چونکہ یہ نسب العین کی آیت ہے، اور نسب العین ایک ایسی چیز ہے جس میں تبدیلی نہیں ہوتی، نسب العین ناقابل تبدیل چیز، اللہ نے دنیا کے اندر اقامت دین کو نسب العین بنا کر بھیجا ہے، اور یہ بیان کیا کہ نوح سے لے کر پیغمبروں کا چند کا ذکر کیا اور فرمایا آپ تک، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کا مطلب یہ ہے کہ نسب العین کے بارے میں ہم نے یہ اصول سمجھا کہ اس کے اندر کوئی تغیر و تبدل نہیں ہوگا، چاہے حالات کوئی کسی طریقے کے حالات، جیسا کہ علامہ اقبال نے یہ کہا تھا، میرا نغمہ فصل گل و لالہ کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزاں
नाल, इसमें कोई तब्दीली नहीं होगी, मौसम बहार हो मौसम फसल, चाहे 1400 साल पेशतर के हालात हो चाहे 20वीं सदी के आखिर के हालात, कोई नस्बुलान में तब्दीली, ये नस्बुलान हमारा साबित कायम और नाकाबिल तब्दील। इसलिए कुरान में 3 मरतबा नस्बुल ऐन की आयत नाजिल हुई, उस नस्बुल ऐन में कतई कोई तब्दीली नहीं की, ये बताने के लिए कि नस्बुल ऐन है, इसमें कोई तब्दीली किसी मौका के ऊपर दोबारा नहीं होगी। और दूसरा इसका जवाब जो है वो मैं अपनी तशरीह में बयान करता हूँ। दो चीज़ें होती हैं तहरीक के लिए, किसी इनकलाब को बर्पा करने के लिए दो चीज़ें, नस्बुल ऐन तरीके का। अब ये बात समय में आई कि नस्बुल ऐन तो नाकाबिल तब्दील है, इसमें कोई इंसान, कोई शख्स, कोई इमाम, कोई मुहद्दिस, कोई फकीर, कोई जमात, कोई मुस्लिम सोसाइटी, कोई मुस्लिम ग्रोह, किसी भी मुल्क के रहने वाला कतन कोई तब्दीली नहीं कर सकता। बाकी रह गया तरीक़ेकार, वो भी अभी ज़मन में बयान हो जाएगा कि आया वो भी ऐसा है, वो भी बेलचक है, उसका जवाब मिल जाएगा। उसी के लिए मैंने आपके सामने ये तमहीद पेश की। पहली मरतबा जब यह आयत नाजिल हुई वो गज़वा उहद का ज़माना था। गज़वा उहद का ज़माना मुसलमानों पर वो दौर बड़ा शॉक था, बड़ा नागवार और परेशानियों का दौर था। मुसलमानों की तादाद कम और मुखालफत बहुत, पूरा जज़ीरतुल अरब, बल्कि मैं कहूँ पूरी दुनिया, जज़ीरतुल अरब क्या हुआ, पूरी दुनिया मुखालिफ। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके कुछ साथी मक्का मौसमा से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा पहुँच चुके थे। मदीना में कुछ औस और खजरज के लोगों ने दीन कबूल किया और आपका साथ दिया, कुछ मुहाजरीन कुछ अंसार। माशी हालत बहुत नागुफ्ता थी, मुहाजर तो मुहाजर ही थे, उनके पास कोई चीज़ भी नहीं ला सकते थे। अनसार भी जो थे उनमें चंद एक थे जो थोड़ा बहुत दरमियाने और मुतवस्से तबके से उनका ताल्लुक था, वरना अनसार भी बिलमू वहाँ के यहूदियों के काश्तकार थे, उनकी काश्तकारी करते थे, सरमाया और ज़मीनें यहूदियों के पास थी। ये मदीना मुनव्वरा में कभी आप गए होंगे तो ये सारा कबा का इलाका और सारी गलियां और सारे बागात सब यहूदियों की ज़मीनें और बड़ी बड़ी उनकी जायदादें थी, और तजारत भी उनके हाथ में थी, किसी के हाथ में सोने का कारोबार था, किसी के हाथ में तजारत थी, किसी के हाथ में ज़राअत थी, सारे के सारे उन्हीं के अनसार बेचारे उन्हीं में से किसी की खिदमत करते, कोई मुलाजमत करते, चंद एक थे जिनके कुछ अपने हालात, उनके ऊपर मुहाजरीन का बोझ भी आ पड़ा, उन्होंने बड़ी खुशी से उसको कबूल किया, बड़ा कमाल का इस इंसान की तारीख में उन्होंने बड़ा कमाल किया, बिल्कुल एक बरादरी बन गए। लेकिन माशी हालत ख़राब, तादाद कम, मादी ताकत बहुत कम, मुखालफत अंदर भी है, अंदर भी मुनाफिकीन भी हैं, यहूदी भी हैं, और बाहर पारी पूरी दुनिया मुखालिफ है। ऐसे बहुत ही तारीख हालात में अल्लाह ताला ये फरमाता है कि मैंने ये दीन इसलिए भेजा है कि सारे दीनों पर गालिब करो। आप अंदाज़ा लगाएं बात क्या कह दी गई, उसकी अहमियत समझे। यानी मुट्ठी भर कौम, मुट्ठी भर कौम, अगर गज़वा उहद के बाद ये नाजिल हुई है तो गज़वा उहद में मुसलमानों की कितनी तादाद थी, 1000 निकले थे टोटल बड़ी तैयारियाँ करके, वो भी रास्ते में 300-400 से ज़्यादा ही मुनाफिकीन निकले, वो रास्ते से वापस हो गए, थोड़े बहुत रह गए थे, अगर औरतें भी शामिल कर लें तो चलो टोटल 1000-1500 की मुसलमानों की कुल पापुलेशन थी। इस टोटल पापुलेशन को 1000-1500 को कहा गया कि ये दीन तुमने सारे दीनों के ऊपर गालिब कर, क्या मतलब, जज़ीरतुल अरब में जितने दीन शिर्क मौजूद हैं सबको ख़त्म कर, इसे बाला करना, और जितने भी और इर्द गिर्द के दीन हैं चाहे वो फारस के अंदर मौजूद हो या रोम के अंदर मौजूद हो या इस्कंदरिया और मिस्र के उस ज़माने में, उसके ऊपर भी गालिब कर। इतनी अहम बात छोटी सी तादाद को कह दी गई, ये क्यों कह दी गई, इसका जवाब हम खुद तलाश कर लेते। ये इसलिए कह दी गई कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो लोग दे रहे हैं और आपकी इताअत और पैरवी कबूल कर रहे हैं, उनको अव्वल रोज़ ही और इन्हीं कठिन हालात के अंदर ही समझ लेना चाहिए कि एक बड़ा बोझ उन्होंने उठा लिया।
कहीं उनके दिमाग में ये चीज़ ना आ जाए कि चलो मक्का से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा आ गए हैं, अब उसके बाद बड़ी आराम से हमारा सरदार और हमारा नबी फूंके मारेगा और बस हम फैलते जाएंगे। ये बात नहीं, बताया गया पूरे दिनों के ऊपर गालिब करना का मतलब यह है। बड़ी ज़बरदस्त कशमकश, आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि बड़ी जंग का उनको रास्ते पर डाला जा रहा है। कितनी कशमकश करनी होगी, कौन अपनी हुक्मरानी से जल्दी दस्तबरदार होता है, कौन एक मामूली आदमी अपने रवायात जो ख़ानदानी होती हैं वो छोड़ने के लिए तैयार नहीं होता, वो छोड़ने के लिए तैयार नहीं होता। हम तो इसमें देखते हैं कि अगर किसी ख़ानदान के अंदर महर का बड़ी रकम है तो वो जल्दी से ख़त्म नहीं कर पाते कि भाई महर कम करो। महर कितनी रवायात इंसान के अंदर उतर जाती है, और बड़ी बड़ी सल्तनतें जिनके हाथ में होती हैं वो दस्तबरदार होते हैं। जिसका मतलब ये है कि बड़ी कशमकश और बड़ी जंग और बहुत ही लंबी कि उनको उनके सामने ये सफ़र रख दिया गया, लेकिन इसलिए बता दिया गया कि ताकि अगर साथ देना है तो समझ कर साथ दिया जाए। खाम ख्यालियों में ना रहा जाए कि यूँ ही चलते चलते और दौड़ते दौड़ते और उछलते कूदते हम गालिब आ जाएंगे। अभी से मालूम हो जाना चाहिए जिसको जान व दिल अज़ीज़ उसकी गली में जाए क्यों। अगर इस नबी का साथ देना है, जान की कुर्बानी, माल की कुर्बानी, वक्त की कुर्बानी, मफादात की कुर्बानी, रवायात की कुर्बानी, ज़िंदगी की कुर्बानी, ज़िंदगी लग जाए। और जैसा कि मैंने आपके सामने गालिब का एक मिसरा पढ़ा कि जिसको हो जान व दिल अज़ीज़ उसकी गली में जाए क्यों, इस गली में जान व दिल अज़ीज़ नहीं रखी जाएगी। इस बिना पर वाज़े कर दिया। लेकिन देखिए कुरान करीम की हिकमत और कमाल, जब भी गौर करता है इंसान इसको कि थोड़ा बहुत खुद भी अपने ख़जाने किसी न किसी ऐसी से वाह करता जाता है। इस मौका पर मुसलमानों को इतनी भारी भरकम जिम्मेदारी देने के बाद यूँ ही नहीं अल्लाह ने छोड़ दिया, यूँ ही नहीं छोड़ दिया कि ये करो भाई जाओ, बल्कि नहीं वसीला भी और ज़रिया भी बता दिया, ज़रिया भी बता दिया कि हम कामयाबी का गुर भी बता दें, कामयाबी बताते हैं कैसे कर लो, परेशान ना हो। क्या कामयाबी, अगर मैं आपसे पूछूं कि इतनी बड़ी आलमी फतूहात अगर आप किसी के ज़िम्मे लगाएं तो उसको क्या तजवीज़ करेंगे, उसे क्या करना चाहिए। हमारा मादी ज़हन ये सोचेगा कि हमें फिर बहुत बड़ी दौलत इकट्ठी करनी चाहिए, असलहा इकट्ठा करना चाहिए, फौज भर्ती करनी चाहिए, तरबियत और ट्रेनिंग देनी चाहिए, बहुत ज़बरदस्त अपना ये सारा हर सरमाया फराहम करना चाहिए। अगर दुनिया के अंदर जितने भी फातिहीन उठे हैं उन्होंने ये किया, सिकंदर ने किया, सिकंदर आजम ने किया, इतनी बड़ी उसने यूनानी फौज तैयार की और इतनी बड़ी तरबियत दी और इतना उसने असलहा इस्तेमाल किया और मार धार करता हुआ चंगेज़ का उठा, उसने भी यही किया। यानी हमारा जहन तो ये सोचेगा, हमारा जहन ये सोचेगा कि ऐसा होना चाहिए। लेकिन कुरान करीम ने इतना बड़ा मिशन बताने के बाद ये नहीं गौर बताया कि ऐसा करो, फौरन भर्ती शुरू कर दो और लालच दो कि हम इतनी तनख्वाहें देंगे जो हमारा साथ देगा उसको हम इतने इतने जागीरें अलाट कर देंगे, जो हमारा साथ देगा उसको ये हम मुनासिब देंगे और उसको ये करें, ये कुछ भी नहीं। ये तो इंसानी जहन है, कश्मकश के अंदर ताकत फराहम करना इंसान खुद ही सोच लेता है, उसके लिए वही नाजिल करने की ज़रूरत नहीं होती, उसके लिए अल्लाह वही कुरान उतारने की ज़रूरत नहीं होती कि काबू पाने के लिए बहुत असला होना चाहिए। वो तो इंसान ने हमेशा सोच ही लिया, खुद ही कर लिया। कुरान ने जो चीज़ बयान की मेरे भाइयों, इस सिलसिले में जो वसीला बयान किया वो और वो इसी सूरत में बयान कर दिया। शुरू में फरमाया इशारे और किनाए कुरान के मानी वाजे करते, शुरू में फरमाया आयत दरमियान में आई, शुरू में फरमाया या अय्युहल लज़ीना आमनु लिमा तक़ूलून मा ला तफ़अलून कबर मक़तन इंदल्लाहि अन तक़ूलू मा ला तफ़अलून। ऐ ईमान वालो, तुम वो बात कहते क्यों हो जो तुम करते नहीं, और अल्लाह ताला को गुस्सा दिलाने का ये सबसे बड़ा सबब है कि तुम कहो और वो करो ना, कहो एक बात सीखना करो। ये ज़रा अंदाज़ तलख है, अहले ईमान ही से बात की गई, अहले ईमान। और कौन से अहले ईमान उस वक़्त थे आपको मालूम, अबू बकर, उमर, उस्मान, हज़रत अली और सहाबा चंद बड़े बड़े नुमाया साहबा जिनका जिक्र आता है, ये बड़े फिदाई और बड़े आशी और ईमान में पुख्ता
लेकिन फिर भी बता दी गई, इसलिए किताब तो उनके लिए खास नहीं था, किताब तो हमारे लिए ही है क़यामत तक के लिए। बात तो अल्लाह ताला वो करता है कि जो क़यामत तक के लिए जिसका मतलूब होना चाहिए पेश नज़र, ये क्यों फरमाया? इसमें एक बात हमने समझ ली, अल्लाह ने यह फरमाया कि तुम जो कहते हो अगर उसके खिलाफ करते हो तो ये बहुत बुरी बात है और अल्लाह ताला को गुस्सा दिलाने के असबाब में से एक बड़ा सबब। इसको हम यूँ बयान करेंगे कि ऐ ईमान वालों, तुम्हारे कौल और फेल में तजाद नहीं होना चाहिए। और किसी तंजीम की सबसे बड़ी ताकत ये होती है कि उसके कारकुन जो नज़रिया बयान कर रहे हों अपनी ज़िंदगी के अंदर उसके ऊपर अमल भी कर रहे हैं। पूरी दुनिया में ऐसी तहरीक कामयाब नहीं हुई कि दावे और अमल उसके खिलाफ। मैं कहता हूँ कोई काफिराना तहरीक भी कोई उठा ले, कोई कुफर के ऊपर कोई तहरीक उठा ले, उसके अंदर भी वो अपना किरदार पेश करे और अपने नज़रिए के ऊपर अपनी अकीदत और मोहब्बत और उसके लिए फिदाकारी और जानसारी का सबूत दे, वो कामयाब हो जाता, वो कामयाब होते रहे इस तारीख के अंदर। वजह यह कि सही और हक नज़रिया के ऊपर लोग ईमान लाने वाले और उसके लिए कुर्बानियाँ देने वाले, उनकी कामयाबी तो बदरजा ओला होनी चाहिए। तो बताया गया तुम्हारी कामयाबी का पहला गुर यह है कि तुम्हारे कौल और फेज में तजाद ना हो, जो भी चीज़ तुम्हें बयान करो दूसरे इंसान देकर समझें कि ये इंसान जब ये अकीदा बयान करता है, इस तरीके से अपने आप को खुदा का बंदा कहलाता है, इसकी ज़िंदगी की हर हर चीज़ उसके सबूत पेश कर रही है, बात भी, अमल भी, मामला भी, लेन देन भी, हर चीज़ ये चाहिए। यह है तुम्हारी तहरीक की कामयाबी का पहला गुर। और दूसरा फरमाया إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِهِ صَفًّا كَأَنَّهُمْ بُنْيَانٌ مَرْصُوصٌ، بے شک اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے ان لوگوں سے جو لڑتے ہیں اس کے راستے میں صف بن کر جیسے بنیانیں مرصوص ہو، یعنی عمارت، دیوار نہیں، بنیان بمعنی عمارت، جیسے عمارت جو سیسا پلا پلا کر بگھار بگھار کر جس کی دیواریں کھڑی کی گئی، یہ بڑی مضبوط، اس زمانے میں کسی مضبوط عمارت کو بیان کرنا جو بڑے سے بڑا لفظ ہو سکتا تھا وہ قرآن نے استعمال کیا کہ تم اللہ کے راستے میں لڑو، یعنی تمہاری صف بندی اللہ کے لیے جد و جہد ہے، لیکن تم ایک ایسی صف بن جاؤ کہ جو بنیانیں مرصوص، یعنی یہ بیان کیا کہ تمہاری تنظیم اتنی مضبوط تنظیم ہو، تھوڑے کوئی بات نہیں، کم تعداد کوئی بات نہیں، پرواہ نہیں ہے، تھوڑی تعداد لیکن جو بھی تنظیم ہو بڑی مضبوط، ایسی مضبوط تنظیم، اور مضبوط تنظیم جو ہے وہ دو تین چار اصولوں سے وجود میں آتی ہے، یہ بالکل ایک پریکٹیکل سی بات ہے۔ پہلا اصول یہ ہے کہ قائد تنظیم کا اپنے کارکنوں سے محبت کرے، حکم نہ چلائے، اور کارکن تنظیم کا اپنے قائد کی اطاعت کرے جہاں تک معروف کام کا حکم دیتا ہے، اور تیسرا یہ ہے کہ دونوں قائد اور کارکن فیصلے کریں شورا کے ساتھ، آمریت کے ساتھ، شورا کے ساتھ۔ اور چوتھا اصول یہ ہے کہ بدزنی سے جتنا بچے بچا جائے، بدزنی تحریکوں کو خراب کر دیتی، دلوں کے اندر غلط خیالات پیدا کر دیتی اور ٹوٹ پھوٹ دیتی۔ تو بتایا ایسی تنظیم فراہم کر لو، کوئی اس کے اندر رکھنا نہ ہو، دشمن جتنا مرضی سر پھوڑے آ کر، تمہاری دیوار مضبوط ہونی چاہیے، اس کو کوئی سوراخ ہی نہ ملے۔ ناکامی ہوتی اندر کی کمزوریوں سے، یہ میں آپ سے عرض کر دوں، ناکامی ہوتی اندرونی کمزوریوں سے۔ پاکستان کی مثال لے لیجئے، پاکستان بیرونی دشمنوں کے مقابلے میں کامیاب ہوتا رہا ہے اور ہو سکتا ہے، لیکن اس کی ناکامی جہاں کہیں آئی ہے اندرونی کمزوری کی وجہ سے۔ اندرونی صفحے اگر کھوکھلی ہوں پھر نہیں ٹھہر سکتی کوئی کام، نہ کوئی تنظیم۔ یہ دو وہ اصول ہیں کہ جو عین انسان کی فطرت اور امزاج کے مطابق، ان اصولوں کو لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چلے۔ اور میں تفصیل نہیں بیان کروں گا، قائد نے کارکنوں سے کیسے محبت کی اور کارکنوں نے پھر قائد کی اطاعت کیسے کی، اور شورا کا نظام کیسے چلا، اور بدزنی کی بجائے حسن زن اور خدمت اور اخوت کا نظام کیسے چلا، وہ آپ ساری تاریخ کے واقعات آپ خود جانتے ہیں۔ اس بنا پر اس وقت یہ طریقہ کار بتایا کہ اس طریقہ کار کو لے کر چلو، اللہ تمہاری مدد کرے، چلتے رہے، لڑے۔ غزوہ احد کے بعد بھی غزوات ہوتے رہے، بڑی زبردست مارکہ رائیاں ہوتی رہیں،
और तहरीर को अंदर से भी नकबे लगाने की बड़ी कोशिश हुई, कोई कामयाब नहीं हुआ, कोई कामयाब नहीं हुआ। जब कभी कोई ऐसी साजिश करता था बेनकाब होकर आ जाता था। वाकई तहरीर के अंदर बड़ा तमासुक और बड़ी हम आहंगी थी, और उसी की वजह से और किरदार की ताकत की वजह से, किरदार जिसको कहा गया कौल फेल में यकसानियत, उसकी ताकत की वजह से दिलों के ऊपर असर होता गया। दुश्मन गिरते गए, भागते गए, मकतू होते गए, आकर कदमों पर गिरते गए। ये एक ऐसी ज़बरदस्त रौ उठी जो तादाद में कम थी लेकिन बढ़ती की बढ़ती गई और बड़े इसने मैदान मार ली। दूसरी मरतबा ये आयत नाज़िल हुई सुलह हुदैबिया के बाद। सुलह हुदैबिया 6 हिजरी में हुई, इसलिए मैंने कहा कि ये 3 हिजरी में पहली मरतबा नाज़िल हुई और 6 हिजरी में दूसरी मरतबा। 6 हिजरी में सुलह हुदैबिया हुई। कैसे हुई सुलह? मुख्तसर ये है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 अफराद की तादाद लेकर कि हम उमरा करने के लिए जा रहे हैं मक्का मौज़ूम रवाना हो, एहराम बंद है, कुर्बानी के जानवर साथ लिए और असलहा ले लिया, सफ़र का जंग का असलहा नहीं लिया, सफ़र का असलहा। सफ़र का असलहा ये होता है कि एक तलवार रख लेते थे या कोई कोई लकड़ी वगैरह लाठी वगैरह रख ली, यही था सफ़र का असलहा। जंग का असलहा नहीं लिया था, सफ़र उमरे के लिए गया था। और 14 और इस ये 6 हिजरी से पहले ग़ज़वा अहज़ाब हुआ था 5 हिजरी में, यानी पूरा अरब जो मिलकर मदीने के ऊपर हमला जिसने किया था उसको आप कहते हैं ग़ज़वा खंदक भी कहते हैं, खंदक खुदी के अहज़ाब भी कहते हैं, सारी पार्टियां मिलकर आई। ये पहले हो चुका, वो बड़ा ज़बरदस्त कुफ़ार का और जज़ीरतुल अरब के मुशरिकीन का हमला था, अल्लाह ने उनको पसपा किया था। अगले साल हुज़ूर ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला फरमाया उमरा करते हैं, चल कर पहुँच गए। जब मक्का मुज़म्मा करीब गए, जो ये मुकाम है उसको किराउल गमीम कहते हैं, औसफान कहते हैं, यानी अभी आप 14-15 या 20 किलोमील के करीब अभी मक्के से बाहर थे। तो अहले मक्का को पता चला, वो परेशान हो, वो भी बिखरे हुए सरदार थे और वो अभी ज़ख्म भी खा कर आए थे ग़ज़वा अहज़ाब में। उन्होंने कहा ये तो अजीब हो गया हाल, ये तो मुसलमान पिछले साल तो हमने इतना हमला किया और फिर एक महीने के बाद हम वापस आए, ये तो आप छात हमारी छाती के ऊपर आकर ये मोंग डलने लगे हैं, तो आ गए मक्के में। और हुज़ूर ने फरमाया कि मैं उमरे के लिए जा रहा हूँ। अब उनकी परेशानी देखें किस पेशीदगी में उबला हो। उन्होंने ये सोचा, तफसील मौजूद है, कि अगर चुप करके ये आकर उमरा करके चले जाते हैं तो हमारी दुआ कर, ये तो बढ़ गया मामला, तो आ गए मक्के में, आए छुप करके, आए उमरा करके चले गए, बड़ी मुसीबत, हम तो बिल्कुल ही रह गए। और अगर हम इनको रोकते हैं कि नहीं नहीं हम तुम्हें उमरा करने देंगे तो फिर दुनिया के अंदर हमारी बदनामी होगी कि ये तो अहले मक्का अजीब किस्म के उमरे के लिए लोग आते हैं, तो इनको उमरे से रोकते हैं, ये उनके लिए परेशानी। अब क्या किया जाए, ना रोके बात बनती है ना इजाज़त दिए बात बनती, करें कि आप। उन्होंने हाल ये निकाला कि हम हमला तो ना करें, छेड़खानियाँ इतनी करें कि ये मुश्तैल हो जाएं और ये हमला करें और फिर हम इसको ज़ोरदार जवाब दें और दुनिया में हम पैरोगंडा करेंगे। दीन का नाम लिया, दुनिया करना चाहते थे, जंग करना चाहते थे, उमरे का नाम लिया और आए लड़ने के लिए, ये यूं ही आराम दिखाने के लिए पैर रखे थे अंदर, लड़ने के लिए आए थे ये लोग, फिर इनकी हम खूब खबर लें। ये उन्होंने स्ट्रेटजी बनाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े अल्लाह के नबी थे और बसीरत थी, दानिशमंदी थी। आपने आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ते गए, हुदैबिया का मुकाम जिसे आप शुमैसी कहते हैं वहाँ जाकर आपने पड़ाव डाल लिया और उनके आदमी आने लगे, आप उनको बताने लगे हम सिर्फ उमरे के लिए आए, उमरा करेंगे चले जाएंगे, वो नहीं मानते। तो उनके जहन में तो और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भेजा कि आप बाअसर हैं, आप उनको जाकर समझा कि ये लोग बाज आ जाए, हमारा कोई मकसद नहीं है लड़ने वड़ने का, कोई चुप करके चले जाएंगे। हज़रत उस्मान गए, उन्होंने समझा। अब एक बात, हाथ इश्तियाल तो बड़ा उन्होंने दिलाया था, बड़ा इश्तियाल दिलाते थे। खालिद बिन वलीद उस वक्त यही काम करते थे, इश्तियाल दिलाने का, यही लेकर आए थे उस वक्त सारी कार्रवाइयाँ करने के लिए, बाद में मुसलमान हुए। तो एक एक बात उनके हाथ में अजीब आ गई। हज़रत उस्मान उनके पास गए ज़रा समझाने के लिए और उन्होंने हज़रत उस्मान का एहतराम तो किया और उन्हें यह कहा कि देखिए बात यूँ आसान सी नहीं, आप हमें समझाने के लिए आए, आप अपना करें तो आप और सही करना चाहते हैं जो करके चले जाएं, बाकी सारी बात हमें काबिल-ए-कबूल।
उन्होंने कहा जब तक अल्लाह का नबी तवाफ और उमरा नहीं करेगा मैं नहीं चलूँगा। अरे अल्लाह का नबी मैं करके चला जाऊँ। फिर उन्होंने कहा अच्छी बात है, उन्होंने अफवाह उड़ा दी कि उस्मान शहीद कर दिएगा, उस्मान को मार दिएगा, मार देगा मुश्तहक करने के। जब वहाँ पहुँचा, खबर पहुँची नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और ये बात कि उस्मान को कत्ल कर दिएगा, शहीद कर दिएगा, तो बड़े कीमती इंसान। और उस वक्त जनाब सहाबा के अंदर जो आपके साथ थे ना, अबू बकर, उमर, अली और 1400 बड़ी अच्छी टीम थी, ज़बरदस्त वो मक्खन था उस जमाने का, इंसानों का जुबदा था वो जनाब, ज़बरदस्त उनके जज्बात के अंदर करने पैदा, ज़बरदस्त। और वो तुल गए इस बात के ऊपर कि अब हम अहले मक्का की खैर नहीं। आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायद क़यादत देखे, आप क़यादत आपने देखा कि मेरे साथी हंसे मुश्तर हो गए, हिम्मत तो चाहिए हर वक्त। आपने बैठ गए एक दरख्त के नीचे बैठ, आपने फरमाया, हाथ बढ़ा दिया कि मेरे हाथ पर एक नए सिरे से आज बैत करो कि अल्लाह की खातर हर चीज़ हम कुर्बान करें। हाथ रख दिया, अबू बकर आए बैत की, उमर आए बैत की, अली आए बैत की और दूसरे सारे सहाबा आए, उन्होंने बैत की। एक आदमी रह गया बैत करने से, कौन? हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला, वो तो नहीं थे ना, उनमें से एक आदमी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दायां हाथ लिया कि ये उस्मान का हाथ है, मैं उसकी तरफ से बैत करता हूँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आयत नाजिल हुई है जो बाद में, उसमें फरमाया अल्लाह ने लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुमिनीना इज़ युबायिउनक तहत अश-शजरत, अल्लाह राजी हो गया उन अहले ईमान से जो दरख्त के नीचे है मेरे नबी तेरे हाथ पर बैत कर। दुनिया के अंदर अल्लाह ताला ने उनको अपनी रजा की खबर सुना दी, या अल्लाह क्या लोग थे वो, दुनिया के अंदर ही उन्होंने कहा अल्लाह राजी हो गया, सूरह फतह पढ़े, हाँ अल्लाह राजी हो गया अनिल मोमिनीना उन मोमिनीन से। अच्छा आगे क्या हुआ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जज्बात को संभाल लिया, ये बात करके ये बात जज्बात को संभाल लिया। और उसके बाद हो ही रही थी ये बातचीत, इतला आ गई हज़रत उस्मान शहीद नहीं हुए। फिर सफारतें आईं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वादा उन्होंने तजवीज़ किया, आपने वो 10 शर्तें थीं, उस वादे को आपने कबूल कर लिया। वो वादा आपको मालूम है, उस वादे की पहली शर्त ये थी कि इस साल अभी ये लोग वापस चले जाएं, अगले साल आ करो अब वापस जाओ, और भी उसके अंदर कई शर्तें थीं और अजीब व गरीब शर्तें, वो आप तारीख की और सीरत किताबों पर। जब ये वादा हुआ जो कुछ भी है उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा चुप, सहाबा पर जान देने का, जान का नजराना पेश करने की बात कर चुके हैं। मालूम होता है अल्लाह का नबी हमें हमारी जानों की फिक्र उसको लायक होगी है कि मैं इनको कहीं गंवाना बैठूं, और हालांकि हम तिजार हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दस्तूर फरमाए और हुक्म दिया, ऐ मेरे सहाबा एहराम उतार दो, सर मुड़ा लो, वापस चलेंगे। हुज़ूर ने ये ऐलान फरमाया, बैठे हैं 1400 सहाबा, बड़ा ज़बरदस्त उनकी कैफियत है, अजीब। हुज़ूर ने हुक्म दिया सर मुड़ाओ, एहराम उतारो और चलना है, चुप करके बैठे, कोई नहीं हिला। ऐसा वाकया कभी नहीं पेश आया, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान पर आधे लफ्ज़ में इरशाद होता था, भाग दौड़ते थे लोग, आधा लफ्ज़ होता था भाग दौड़ते थे। आज हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो मरतबा दोहरा चुके, लोग बैठे। ये खासा नाजुक सा मौजू है, क्यों ऐसे हुआ? हुज़ूर परेशान हुए, परेशान होने के बाद आपकी अज़वाज मुतहरात में इस सफ़र में हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी साथ थी, उनके खेमे में आप परेशानी के आलम में गए। और हज़रत उम्मे सलमा बड़ी दाना और बीना खातून थी, उनकी अजीब स्त्री है। हुज़ूर को देखा, या रसूलल्लाह परेशान। हुज़ूर ने फरमाया, मैंने साथियों से कहा है सर मुड़ाओ एहराम उतारो, मिलता ही नहीं कोई,
ایک خاتون کا کردار. حضرت ام سلمہ فرما عرض کرنے لگی یا رسول اللہ گھبرانے کی کوئی بات نہیں, یہ سارے آپ کے عاشق, یہ عاشقوں کا گروہ ہے, کوئی بات نہیں, یہ جان چھڑکنے والا ہے. یہ ابھی ابھی کی بات ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرتے تھے تو پانی نہیں نیچے گرنے دیتے تھے, یہ وہی لوگ ہیں, کوئی فرق نہیں ان کے اندر. آپ خود عمل کریں اس کے بعد مسئلہ حل ہو جائے گا. حضور نے حجام کو بلایا, اس نے سر مونڈا اور آپ نے حرام اتارا, صحابہ نے دیکھا حضور نے سر مونڈا لیا, سب نے ایک دوسرے کا سر مونڈنا شروع کر دیا اور رحمۃ اللہ علیہ وسلم. جب دیکھا کہ حضور اللہ کا رسول عزم اور پختہ فیصلہ کر چکا ہے, اب ہمارے لیے اطاعت. اور میں یہ عرض کرتا ہوں کہ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت اہل ایمان جو تھے تو وہ 1400, لیکن اس وقت اس بیعت کے بعد ان کے اندر جو مورال پیدا ہو چکا تھا, ان میں سے ہر آدمی ایک پہاڑ بن گیا تھا قوت کا. اور اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اجازت دے دیتے تو وہ تو مکہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دے. انہیں دیکھا تو ان کو معلوم تھا کہ اہل مکہ کتنے کھوکھلے لوگ ہیں, بدر میں دیکھ چکے تھے, احد کے اندر اگرچہ مسلمانوں کو زخم آئے تھے لیکن وہ بھی معلوم تھا کہ وہ ان کی وجہ سے نہیں, ہماری وجہ سے آئے ہیں وہ. اور اس کے بعد اگلی جنگوں کے اندر اور احزاب کے اندر کس طریقے سے مقابلے ہوئے, اور بھی چھوٹے چھوٹے بڑے سرایا اور غزوات دیکھ چکے تھے. حقیقت یہ ہے کہ اس وقت حضور اگر اجازت دے دیتے تو مکے کے اندر تو خون کی ندیاں بہ جاتی. بڑا زبردست ان کا مورال تھا, اور طاقت انسان کی اسلحہ میں نہیں ہوتی, مورال میں ہوتی. ہم نے افغانستان میں دیکھتے رہے اپنی آنکھوں سے, اب افغانستان میں اپنی آنکھوں اس دور کے انسانوں کو دیکھتے رہے, وہ تو حضور کی تربیت یافتہ. لیکن کیوں ایسے ہوا, اس کی مصلحت جو ہے نا سورہ فتح میں بیان کی گئی ہے, کہ اس میں آتا ہے وہ الذی کف ایدیکم عنہم وایدیہم عنکم ببطن مکہ, تھا اللہ نے مکہ کی وادی میں اے مسلمانوں تمہارا ہاتھ اہل مکہ سے روک لیا اور اہل مکہ کا ہاتھ تم سے روک لیا. یہ تو اللہ نے ارکوا لیا تھا. کیوں آگے بیان کیا گیا کہ اللہ کی منشا یہ تھی کہ مکے میں خون کی ندیاں نہ بہیں. مکہ تو 2 سالوں کے بعد آج خود قدموں میں آ کر گر جائے گا, کیا خون بہانے کی ضرورت ہے. یہی سردار معافیا مانگیں اور ان کی اولاد دین کی علم بردار بنے, اور اگر قتل و غارت سے ہوتا تو انتقامی جذبے پھیلتے. قتل و غارت سے ہوتا تو مسلمان قابو تو پا لیتے لیکن ان کے انتقامی جذبے پھیلتے. اس وقت کا قبائلی یہی نظام تھا, لیکن اللہ تعالیٰ نے بغیر لڑے مکے کو فتح کر دیا, اور وہ سردار آ کر معافیا مانگنے لگے اور ان کی اولاد نے دین کو 400 ڈانگے عالم کے اندر پھیلایا. یہ مسئلے تھے. چنانچہ جب واپس جا رہے تھے راستے میں سورہ فتح نازل ہوئی, پوری سورہ فتح پڑھے اور اس میں ارشاد ہوا هو الذی ارسل رسولہ بالہدى ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا. دوہرا دی گئی نصب العین والی آیت. کیوں دوہرائی؟ ہماری سمجھ میں یہ اللہ بہتر جانتا ہے, اس لیے دوہرا دی کہیں شاید مسلمانوں کے ذہن میں یہ کہیں بات نہ بیٹھ گئی ہو کہ نصب العین کو بروئے کار لانے کا بڑا سنہری موقع تھا, کیوں گوایا, شاید نصب العین بدل گیا ہو. فرمایا نہیں, نصب العین اب بھی وہی ہے. وکفا باللہ شہیدا, اللہ کافی گواہ ہے, اللہ گواہ دے رہا ہے کہ یہ نصب العین برحق ہے, برحق رہے گا, قائم ہے, نہیں تبدیل ہوگا, وہی ہے جسے تم نے پورا کرنا ہے. اس لیے اس کی تجدید کر دی نصب العین کی. ہاں البتہ یہ بتایا طریقہ کار میں تبدیلی ہوتی رہتی, یہ ایک طریقہ کار, ایک حکمت عملی ہے. کمانڈر کسی وقت بھی کوئی پالیسی اختیار کر سکتا, وہ نتائج دیکھے گا کہ میں آج اقدام کرتا ہوں تو اس کا کیا نتیجہ ہے, اور اگر کچھ اور اقدام کرتا ہوں تو اس کا کیا نتیجہ ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ قائد ہیں, اور آگے اللہ نے بیان کیا کزرعن اخرج شطعہ فآزرہ فاستغلظ فاستوى علی سوقہ, یہ آگے بیان کر دیا. اس وقت کیا تھی مسلمانوں کی کیفیت, اس کو بیان کیا, تشبیہ دی کہ اس وقت کی مسلمانوں کی یہ تنظیم اور تحریک ایسی اس کی مثال تھی جیسے کہ کوئی کھیتی ہوتی ہے, پہلے اس کے اندر ایک کومپل نکلتی ہے, پھر اس کے اندر وہ ذرا کومپل ایک پودا بن جاتی ہے, پھر پودا ذرا مضبوط ہوتا ہے اس کا تنا, اور پھر وہ پودا پک جاتا ہے, اپنا پھل لے آتا ہے. تو یہ تحریک ہے, اس قائد نے یہ تحریک بڑی محنت سے تیار کی ہے, یوں ہی تو نہیں یہ گنوا دے گا, یوں ہی تو نہیں ہے جوش اور جذبے کے فیصلے کر کے یا اللہ روٹ پڑو, ایسا تو نہیں کرے گا. بڑی محنت سے تیار کیے ہیں انسان, کوئی پینترا بدل لو, کھیتی بھی بچ جائے اور دشمن بھی مفتو ہو جائے. طریقہ کار ہے,
हर दौर के अंदर हर हालात में तरीकेकार तब्दील हो सकते। लिहाजा उसूल ये निकला, नस्बुल ऐन नाकाबले तब्दील और तरीकेकार हालात के मुताबिक तय कर रहे हैं आप। आपका कायद, आपकी मदद शुरा, आपके अहले राय तय कर लें कौन सा तरीक़ेकार उसको नस्बुल ऐन को नाफज करने के लिए हो सके। आज के दौर में क्या, पहले दौर में क्या, कई तरीक़ेकार, तरीक़ेकार इश्तिहादी नस्बुल ऐन कतई, ये उसूल। तीसरी मरतबा फिर यह आयत नाज़िल हुई 9 हिजरी में, जैसे कि मैंने अर्ज किया ग़ज़वा तबूक के बाद, यानी ग़ज़वा तबूक 9 हिजरी में हुआ और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा के लिए निकले थे, वापस आ रहे थे, सूरह तौबा नाजिल हुई और सूरह तौबा के अंदर यह आयत है। कैसा क्या पस मंज़र है इसका, आप ग़ज़वा तबूक देखें। ग़ज़वा तबूक जो है ये रूमियों के ख़िलाफ़ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुहिम थी। हुज़ूर को इतला पहुँची कि रकल रूमी हुक्मरान 6 लाख के लगभग फौज जमा कर रहा है और हमारे ऊपर हमला आवर होना चाहता है, और उस ज़माने में एशिया कोचक और यूरोप ये सारी ईसाई ताकतें थी, सारी ईसाई ताकतें थी, और पूरे जनाब ईसाई पादरियों ने और रहनुमाओं ने बड़ी ज़बरदस्त मुहिम चलाई थी और बड़ा जोश व खरोश पैदा किया था कि मदीना मुनव्वरा के अंदर एक बड़ी ज़बरदस्त कुव्वत वजूद में आ रही है, अगर उसको अब दबाया ना गया तो हमारी ये ईसाइयत खतरे में पड़ जाएगी, ये होगा वो होगा। तो उस तरीके से बड़ी तैयारी की, बड़ा असलहा जमा किया, बड़े वसाइल फराहम किए। उस ज़माने की वो पूरी तारीख जो है वो बयान की है, ख़ुद उनके मुसन्निफीन ने बयान की है। तो 6 हुज़ूर को इतला पहुँची, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि अब ये मारका एक बैन अक़वामी पैमाने के ऊपर बरपा होने वाला। जज़ीरतुल अरब के अंदर तो सारे ठीक ठाक कर लिए, वो मैंने नहीं बयान किया आपके सामने जो ग़ज़वात हुई, अब बैन अक़वामी सदा की जंग थी। अब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूँ तजवीज़ किया, पहले तमाम ग़ज़वात में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोशी इख्तियार करते थे, चुपके से तैयारी करके चले जाते थे और ये भी नहीं बताते थे कि किस रास्ते से जाना है। अगर जाना होता था मशरक़ में निकलते थे, मगरब में फिर कहीं जाकर रास्ता बदलते थे। ये कामयाब कमांडर की बात होती, अपने राजों को महफूज रखता है। लेकिन ग़ज़वा तबूक में पहले तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया कि मुझे अतियात चाहिए, माली कुर्बानी, वो आपको मालूम है कैसे दी गई, तफसील नहीं बयान करता। माली कुर्बानी जिसने जो बन सकती थी कर, जो बन सकती, किसी के पास है, बेचारे के पास खजूरें थी, उसके पास घर में कोई चीज़ नहीं थी। एक अंसारी का जिक्र आता है कि उसके पास कुछ भी नहीं थे, रोज़ाना ही कमाई करता था, लाकर घर में गुजारा कर लेते थे। तो उसने कहा कि मैं भी कोई फंड में हिस्सा लूँ। उसने रात भर कुआं चलाया, ये किया, सुबह को उसको किलो 1.5 किलो अगर खजूरें मिली तो रास्ते में देखता गया कि और घर में बच्चों को दूँ तो दूँ या ना दूँ, और अगर हुजूर को पेश करूँ तो कहेंगे ये 1.5 किलो खजूरें, ये कोई फंड है। इस जज्बात के अंदर बेचारा गया, सोचता गया कि यही फंड पेश कर दें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में उसने आंसू बहाते हुए पेश किया कि मेरे पास तो ये है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, फरमाया बिस्मिल्लाह। दूसरे सहाबा भी बैठे थे, वो जिन्होंने पूरा घर का सामान ला कर दे दिया था अबू बकर, वो जिन्होंने आधा दे दिया था अब्दुर्रहमान बिन औफ, जिन्होंने बहुत कुछ दिया उस्मान, जिन्होंने बहुत कुछ दिया। हुजूर ने फरमाया इस अंसारी की खजूरें सारे सामान के ऊपर फेंक दो, ये सबसे ही बाजी ले गए। ये दिल जिस अंदाज से आप कोई चीज़ पेश करते हैं, ये मतलब नहीं है कि आप बहुत चीज़ पेश करें, जितना कुछ आपके पास है पेश तो वही मतलूब है, लेकिन किस अंदाज से पेश करें वो अल्लाह आपके दिल को देखता है। जिस ढंग से कोई मक्तल में गया, वो आंसल शेर है, जिस ढंग से कोई मक्तल में गया वो आन सलामत रहती है, इस तरह का है, यानी जिस ढंग से इंसान जाता है वो असल में उसकी कीमत लगती है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चल पड़े, ऐलान कर दिया मेरा रास्ता तबूक तक फला होगा, मैं फलां वादी में गुजरूंगा, रात फलां जगह गुजारूंगा, दिन को फलां जगह से गुजरेंगे। अजीब कमांडर है, अपना सारा रूट बता दिया, सारा रूट बता दिया, ये भी कभी नहीं होता। लेकिन इस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 30,000 आदमी साथ लिए, और आपने रूमियों को जब इतलात पहुंची कि 30,000, ऐलान भी कर दिया हम 30,000 हैं,
ये भी बता दिया हमारे पास इतने घोड़े और इतने ऊंट हैं, ये भी बता दिया हमारे पास इतनी तलवारें हैं, ये भी बता दिया कि हमारा रास्ता ये है। रूमी तो बड़ी ताकत है उस वक्त, उस वक्त रूमी दुनिया की सुपर ताकत कहलाते थे। ईरानियों पहले ईरानी थे, फिर ईरानी मगलूब हो गए थे, फिर रूमी गालिब आ गए थे, तो उस वक्त दुनिया की सुपर ताकत उनके ख्याल में रूमी थी, ईरानी मगलूब। चुनाचे वो तो हैरान हो गए कि अजीब मुसलमानों के, तो हम पहले सुनते ही रहे किस्से कहानियां, गजवा मूता में सुनी, फला गजवा में सुनी, ये अजीब बात है, तो इतने धनल्ले से आ रहे हैं, अपने रास्ते बताते आ रहे हैं। उसने इरादा छोड़ दिया करने लड़ने का, उसने फौजे वापस। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तबूक के मकाम पर पहुंचे और आपको इतला मिली कि रूमी तो हट गए पीछे, गए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहीं पड़ाव लगाया, महीना भर बैठ रहे, इतला तो लेते रहे, मालूम हुआ सिर तितर बितर हो गए, बड़ा उनके अंदर खौफ फैला, बड़ी सरासीमगी फैली, ये इधर हो गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक महीना इधर उधर छोटे छोटे जो बाकी रह गए थे उनको आपने काबू किया और वहाँ बैठे रहे, और उसके बाद खुतबे देते रहे, तकरीरें फरमाते रहे, रहनुमाई देते रहे, वापस तशरीफ ला रहे थे तो सूरह तौबा नाजिल हुई और उसके अंदर ये आयत नाजिल हुई, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा वदीन अलहक़ लियुज़हिरहु अला दीन कुल्लिही वलव करिहल मुशरिकून। फिर नाजिल हो क्यों? इसलिए नाजिल हुई कि इस वक्त मुसलमान बड़ी ज़बरदस्त पोजिशन के अंदर, ज़ीरतुल अरब उनके तहत था, आज रूमी भी उनके सामने से भाग गए, रूमी भी भाग गए। मैं समझता हूँ गोया कि बैलेंस ऑफ पावर उस वक्त मुसलमानों के हाथ में आ गया। रूमी अगर मुकाबला नहीं करी किया उन्होंने, शिकस्त उन्होंने तस्लीम कर ली, तो वो तो गिर गए और बैठे एक महीना तक, और वो गए और इतलात आ गई, वहाँ से इतलात आ गई कि हमने जंग लड़ने का फैसला ख़त्म कर दिया। इस वक्त बैलेंस ऑफ पावर मुसलमानों के हाथ में था, और आप जानते हैं कि जब इतनी बड़ी फतह किसी जैश को हासिल हो उसका क्या हाल होता है। आपने इंसानों की तारीख पढ़ी होगी कि फतह जब कर लेती हैं फौजें, फतूहात करती रही, मुसलमानों को छोड़े आप दूसरों को लें, वो तो तबाही मचाते, उनका तो नशा है गुरूर जो है वो कहीं काबू में नहीं आता। तबाहियाँ की उन्होंने इंसानों की इज्जतें लूटी, माल लूटे, उनकी ईंट से ईंट बजाई, उनको तो खरमस्तियों में काबू नहीं आते थे। हम पढ़ते रहे तातारियों की भी पढ़ी हैं और दूसरों की भी पढ़ी हैं ये, लेकिन और मुसलमान भी फतह के लिहाज से इसी पोजीशन में है कि अल्लाह ताला ने उनको बहुत ऊंचा उठा दिया, और उन्हें भी मालूम है कि हम क्या थे, आज हम क्या हो गए, रखल गया, और ईरान पहले दबा हुआ था, ईरान तो पहले फिर लर्ज रहा होगा। उस मौके के ऊपर अल्लाह ताला ने यह उतारी कि इस दीन को हमने उतारा ताकि तमाम दीनों पर इसको गालिब किया जाए, यानी बाला तरी दीन की है, किसी कौम की फतह नहीं है, कोई कौमी फतह नहीं है, ये किसी शख्स की फतह नहीं है, ये दीन की बाला तरी है। आज इतना अगर आप लोगों को इतनी ताकत हासिल होगी और ये अरूज हासिल हो गया, अल्लाह के दीन को नाफिज करने की कोई इस पर कोई अरब कौमियत का फतू ना किया जाए कि अरब कौमियत को कामयाबी होगी है, या हाशमी कामयाब हो गए, या कुरैशी कामयाब हो गए, या फलां कामयाब हो गया, या फलां शख्स की है, ये अल्लाह ताला के दीन के लिए कामयाबी हुई। अब अल्लाह का दीन नाफिज कर दो सारे दीनों के ऊपर, इसको बाला और बरतर कर दो। उस नस्बुल ऐन को ऐन उरूज फतह के मौके पर दोहराया गया, खुदा ना खास्ता कहीं गलत रास्ते पर ना जा पड़ो। और वहाँ आगे चलकर बयान किया सूरह तौबा में, इस आयत के आगे बयान किया, वो भी बड़ा एक अजीब जोड़ है, समझने के लिए ज़रा थोड़ा सा गौर करना पड़ता है। आगे फरमाया इस आयत के बाद के बहुत सारे इन्ना कसीरों मिनल अहबार व रुहबान लयाकुलून अमवालना से बिलबातिल, के अहबार और रुहबान बहुत सारे ऐसे गुजरे हैं और हैं जो लोगों का बातिल तरीके से मार खाते रहे। अहबार होते थे ईसाइयों के यहूदियों के रहनुमा को अहबार कहते थे, यहूदियों के रहनुमा, यहूदी लीडर, यहूदी कायदीन, जिस बड़े बड़े मनासिब के जो होते थे उलमा और दूसरे, और ईसाइयों के जो बड़े बड़े रहनुमा होते थे वो रुहबान कहलाते थे, राहिब। तो अल्लाह फरमाता है कि ये यहूदियों के लीडर और ईसाइयों के लीडर, जब अल्लाह ताला इनको कामयाबियां देता रहा है तो लोगों का माल बातर तरीके से ये खाते रहे, और अल्लाह ने अगर आज तुम्हें कामयाबी दी है तो लूट कसूट के लिए नहीं दी है। अब लोगों का माल तुम्हारे हाथ में है, सब कुछ तुम्हारे हाथ में है, लेकिन इसलिए नहीं कि कोई अपना ज़ाती मफाद हासिल करो, लूट कसूट शुरू करो।
अदल कायम करो, जुल्म से बचो, खिदमत खलक करो, गिरे हुए इंसानों को उठाओ, अल्लाह के नूर फैलाओ, इस्लाम फैलाओ, तहजीब फैलाओ, पसमानदा तबकों को उठाओ, इलम बख्शो, उन्हें इंसान को इंसानियत सिखाओ, हर इंसान को वह एक अल्लाह किस्म का मेयारी फ़र्द बनाकर रख दो, अपना ज़ाती कोई इसमें तुम्हारा मुफाद नहीं होना चाहिए। पहले भी अहबार और रहबान ये काम करते रहे, हमने फिर उनको तख्ता ज़मीन से पीछे हटा दिया, आज तुम्हारी बारी उरूज के ऊपर हो, देखो इस तरीके से तुम्हें खादम खल्क रियासत बनाकर रखनी होगी। इस तरह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलकीन फरमाई, आप वापस आए, वापस आने के बाद फिर आपने आखिरी हज किया और आखिरी हज में आपने एक अज़ीम शान खुतबा पेश किया और वापस गए, अल्लाह ने फरमाया दीन मुकम्मल हो गया, मदीना मुनव्वरा पहुँचे, अल्लाह ने उनको अपने पास बुला लिया और इस तरीके से दीन अपने पूरे नस्बुल आयन के साथ हमारे तक आ गया। व आखिर दुआवाना अलहम्दुलिल्लाह। हम मौलाना के बहुत शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमें वक्त दिया, उन्होंने बड़ी ईमान अफसोस बातें बताई, और क्योंकि मौलाना को भी इसके बाद भी एक प्रोग्राम में शिरकत के लिए जाना है, तो मैं वक्त है कि कहते हैं सवाल जवाब दीजिए, मैं दुआ कर लूँगा, दुआ कर लें उसके बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वसल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा अरहमना बिल कुरआनिल अज़ीम व अजअलहु लना इमामन व नूरन व हुदन व रहमा, اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اے اللہ تعالی قرآن کے ذریعے سے تو ہم پر رحمت فرما, قرآن کو ہمارا امام اور ہادی بنا, اور جو کچھ چیزیں ہم اس کی بھول چکے ہیں وہ یاد دلا دے, اور جو ہمارے علم میں نہیں آئی ان کا تو علم بخش دے, اور اس کی تلاوت کی تو ہمیں شب و روز توفیق عطا فرما, اور قیامت کے روز تو اس کو ہمارے حق میں حجت اور دلیل بنا, صلی اللہ علیہ وسلم। वाजिब शरीफ आज मुसलमानों ने जो वादा अफगानिस्तान के सिलसिले में किया, पाकिस्तान ने देखिए वो वादा जो किया है पाकिस्तान ने, वो सरे से ही एक गलत कार्रवाई है। इस सारे के सारे झगड़े का ताल्लुक मुजाहिदीन से है, जिन्होंने 8 साल तक ये जंग लड़ी, बेतहा कुर्बानियाँ दी, ज़बरदस्त 12-13 लाख आदमी उनके शहीद हुए, और वो लड़ रहे हैं, और वो लड़ रहे थे रूसियों के खिलाफ, और रूसियों ने कहा कि अब हम विद्रोह करेंगे, 2 फरीक हो गए, एक रूसी थे और एक मुजाहिद, इन 2 फरीकों के इस मुआहदे के अंदर कहा था असल में तो अब ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान हुकूमत अफगानिस्तान और पाकिस्तान, ऐसा मुआहदा आप देखते हैं, यानी 8 सालों उन्होंने जो कुर्बानियाँ पेश की और उन्होंने जो कुछ किया उसको इस तरीके से उस पर पानी फेरना चाहिए। यही वजह है कि मुजाहिदीन के लीडरों ने आज बयान दे दिया, शर्क अल औसत में मैंने पढ़ा, उन्होंने कहा कि हमारे इस मामले से कोई ताल्लुक नहीं, हम अपना जिहाद जारी रखेंगे, हमारी मुश्किल तो वहीं खड़ी, देखते हैं रूसी निकलते हैं या नहीं निकलते, हम तो लड़ते रहेंगे, रूसी निकलेंगे हम अपने हाथ में अपने मुल्क की खुद जमा में कार लेंगे, अगर पाकिस्तान ने हमें मजबूर किया तो हम पाकिस्तान की मुश्किल का भी ख्याल रखेंगे, अगर मुहाजरीन को निकालेगा तो बैन अवी वादों की खिलाफ वर्जी करेंगे, इस तरीके से वो तो वहीं खड़े हैं बेचारे, 8 साल जहाँ पहले थे वहाँ लाकर खड़ा कर दिया पाकिस्तान ने, उनको उस वक्त नजीब उस वक्त की हुकूमत को तस्लीम नहीं किया था, इस हुकूमत को पाकिस्तान ने इस वादे के रूप से तस्लीम कर लिया। अब देखिए ना, अगर आप ये कहें कि भाई ताकतवर रूस और अमरीका ने अपना वो गठजोड़ कर लिया तो उन्होंने दबाव डाला है, तो उस दबाव के सामने फिर अगर कोई कमजोरी की वजह से और ईमान में ज़ौफ की वजह से कबूल कर लिया तो हम तो उसको नहीं मानते, हमें तो उसको तस्लीम नहीं करते, मुजाहिदीन जिहाद जारी रखेंगे, हम मुजाहिदीन का साथ दें, वो बेचारे वहीं खड़े हैं, उनको किसी ने पूछा ही नहीं है, और पाकिस्तान उसके अंदर आकर वादे करने लगा, हमने वहाँ पाकिस्तान के अंदर सवालात उठाए थे जो नजर साहब इस तरीके से ना करें, आप कहिए मुजाहिदीन से बात करो, और रूस आमादा भी हो गया था लेकिन इन्होंने उजरत की,
रूस ने अंदर रابطے भी कायम करने शुरू किए थे, और अगर पाकिस्तान स्टैंड ले लेता रूस से, उनके मुजाहिदीन से बात करता, कुछ ना कुछ करता, कौन को दरमियान से निकाल कर जाओ तुम तो भागो कौन जल्दी में। और असल में बात यह है कि पाकिस्तान का लादीन उनसर, सेकुलर उनसर, ये सारे का सारा इस जिहाद के पहले भी खिलाफ था और मौजूदा हुकूमत के अंदर भी उसका गलबा है, और उन्होंने बस जान छुड़ाने की कोशिश की है, उन्हें परवाह नहीं है कि इसके बाद जो कुछ हो जो कुछ। अफसोस है, ये सोचना कही बात, वो तो पहले ही प्रोपेगंडा करते रहते थे कि मुहाजरीन हमारे लिए बड़ा बोझ बने हुए हैं, ये हीरोइन बेचते हैं, ये फलां करते हैं, ये करते हैं, सब गलत प्रोपेगंडा होता रहा, बदनाम करने की कोशिश करते रहे। अब तो उनको हुकूमत ही ऐसी मिल गई कि जो बिल्कुल उनके मतलब की थी, उन्होंने फौरन, रूस ने थोड़ी सी धमकी दी, अमेरिका ने दबाव डाला, इन्होंने साथ दिया जो हम वादा कर रहे थे। इस तरीके से कौम में अगर वादा करें तो फिर क्या, ईरान ने रिफ्यूज़ कर दिया ये नहीं, वहाँ भी तो बैठे हैं 9 लाख, उसे भी रिफ्यूज़ कर, उसने कहा मैं नहीं वादा मानता। ने हमें उस वक्त उसको बयान आया ईरान का, हमने इस वादे को रिफ्यूज किया, वो तो पहले से पहले दिन से वो कह रहा था। बाकी उसका ये कोई खेल होगा, हम तो ये नहीं कहते उसका कोई खेल होगा, लेकिन छोड़िए ईरान को, लेकिन पाकिस्तान जो है उसको तो कुछ ख्याल करना चाहिए। सारे दीनी हल्कों ने, इस्लामी हल्कों ने मिलकर जुनैदो साहब को उस मीटिंग में जिसमें उन्होंने सारी पार्टियों को बनाया था, सब ने मिलकर ये कहा था कि आप उनसे ये तस्लीम करा लें, मुआहदे में ये शिक्र रखाएँ कि मुजाहिदीन की अबूरी हुकूमत कायम हो, उससे बातचीत की जाए। कितनी साफ बात है कि अभी जो पाकिस्तान में हुकूमत है फिलहाल वो किस किस्म की हुकूमत, बस इस किस्म की हुकूमत है कि इस्लाम का नाम लेती है और काम सारे इस्लाम के खिलाफ करती है।